तो नारुतो में हमें टोटल 5 तरह के चाक्रा नेचर दिखाए गए हैं, बट उनमें से हर एक चाक्रा नेचर का सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर कौन था। तो नंबर 5 पे अर्थ स्टाइल, जिसका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर अपना बोना बाबा ओनोकी था। और नंबर 4 पे विंड रिलीज, जिसका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर अपना नारुतो उज़ुमाकी था। नंबर 3 पे वाटर स्टाइल, जिसका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर अपना उचिहा लवर तोबिरामा सेंजू था। और वाटर स्टाइल के काफी ज्यादा पावरफुल jutsu भी इसी ने बनाए थे। नंबर 2 पे फायर स्टाइल, जिसका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर अपना गोस्ट ऑफ उचिहा मादरा उचिहा था। और नंबर 1 पे लाइटनिंग स्टाइल, जिसका सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट यूजर पहले तो अपने ककाशी सेंसे थे, लेकिन जब सासुके उचिहा ने ओरोचिमारू के साथ ट्रेनिंग ली तो वो ककाशी को सरपास करके सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट लाइटनिंग स्टाइल यूजर बन गया था।